Hello and good morning to all. Am I audible to you? Anyone can reply? Yes, sir. Thank you very much. See. So we will continue our today's session, operating system and administration. Okay. Yesterday we have seen the shell script, or today also we are going to learn something or many more things about this shell script and shell commands. Okay, so we are here in this article, kernel, shell and file system structure, basic concepts of Linux. Okay, general overview we have seen, history of the Unix operating system, summary of this history, then architecture of the Unix system, user's perspective, where file system, then the processing environment, then the building block primitives, then the operating system services, assumption about hardware, under that there is a user mode, kernel mode, interrupts and exception, process execution levels. This is a high priority interrupt and the low priority interrupt, memory management, basic concepts of operating system, where we see in the application and the kernel, difference between kernel and operating system. Then we started the shell. Okay, types of shell: bourne shell, C shell, corn shell, GNU bourne shell, again extended shell script. And this is our first sample shell script that I have explained to you yesterday. Okay, and rather we have seen one more program, a small program that gives the idea about mathematical operations like addition, subtraction, multiplication, division with the help of a shell command, that is expression, expr is the shell command which is used to evaluate the expression, mathematical expression. Okay, so echo command is very important. Echo is the shell command which is used to print the line of text. Read is the shell command that is used to read the variable. Okay, you know what is the importance of variables. So variables are used to store the data, or we can actually store the information in the variables, like there are integer type, floating point, then character, different types of variables are there that all can be read with the help of this read command. Okay, one very important point that we seen yesterday, there is no need to declare the variable. You can directly use it in read command automatically. Okay, then dollar plays also the very important role, that is used to access the location of that data, access the location of that data, where the data is actually present in that variable, and then from that location the data is extracted and that is printed at that location. So dollar is we have seen yesterday, and this things echo is very similar to the printf, read is very similar to the scanf, and this dollar is very similar to the percent d character. Okay, so that we have seen in the C language. So we move further and we will try to learn many more things. Okay, see here, now this is the execution of your sample shell script. Okay, and then see here, there is a shell prompt. The prompt dollar, which is called a command prompt, is issued by the shell. While the prompt is displayed, you can type a command. Okay, so shell prompt is there. अभी तो आपको मतलब जैसे मैंने explain किया है आपको कि आपको shell prompt समझ में आया होगा. So that is a dollar prompt. Now see, shell types are there. In a Unix, there are two major types of shell. The first one is the bourne shell.
So if you are using the bourne type shell, the dollar character is default prompt, okay? Bourne shell. अगर आपके लिनक्स सिस्टम में डॉलर प्रॉम्प्ट आया तो यू कैन से दैट माय शेल इज बॉर्न शेल. डिफरेंट अनदर टाइप ऑफ शेल इज सी शेल. सो इफ यू आर यूजिंग द सी टाइप शेल देन द परसेंटेज कैरेक्टर इज द डिफॉल्ट प्रॉम्प्ट. ओके, किसी लैपटॉप में अगर उबंटू है तो उबंटू में अगर सी शेल है सो देन देर इज अ परसेंटेज इंस्टेड ऑफ दैट डॉलर. बट उसका ऑपरेशन, उसका मीनिंग, उसका एग्जीक्यूशन सेम ही रहता है. वट एवर द डॉलर इज इंटरप्रिटेड, सेम थिंग इज इंटरप्रिटेड बाय द परसेंटेज ऑल्सो. तो नॉर्मली मैक्सिमम उबंटू और द लिनक्स वर्जन दे आर हैविंग अ बॉर्न शेल, दैट इज डॉलर प्रॉम्प्ट इज देयर. ओके, देन कम्स द बॉर्न शेल हैज द फॉलोइंग सब कैटेगरीज. लाइक वी कैन से देर इज अ बॉर्न शेल एस एच, कॉर्न शेल इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज के एस एच, देन बॉर्न शेल अगेन दैट इज बैश शेल, ऑल्सो पोसिक्स शेल दैट इज POSIX पोसिक्स शेल, देन द डिफरेंट सी टाइप शेल्स आर सी शेल्स 10X और टॉप सी शेल TCH. ओके, सो एज अ पार्ट ऑफ एग्जामिनेशन यू नीड टू रिमेंबर ऑल दिस थिंग्स बिकॉज श्योरली देर विल बी अ क्वेश्चन types of shell where you can write there are types of shells like bourne shell, conch shell, bourne shell again, POSIX shell. Okay, and then POSIX is basically uska long form main aapko batata hu. POSIX stand for portable operating system interface. Okay, portable operating system interface. तो पोर्टेबल मतलब जो आपके मोबाइल या फिर हैंडहेल्ड डिवाइसेस में जो ऑपरेटिंग सिस्टम रहती है. नाउ डेज द स्मार्ट वॉचेस आर देयर, सो यू कीप इन योर माइंड दैट इन अ स्मार्ट वॉच देर इज ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके, सो देर इज अ शेल, लाइक देर इज अ पोर्टेबल ऑपरेटिंग सिस्टम POSIX. POSIX का मतलब क्या है? दिस पी स्टैंड फॉर पोर्टेबल, ओ स्टैंड फॉर ऑपरेटिंग सिस्टम, आई एक्स स्टैंड फॉर इंटरफेस. ओके, पोर्टेबल ऑपरेटिंग सिस्टम इंटरफेस. एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ सी शेल्स आर सी शेल दैट इज अ सी एस एच 10X, दैट इज अ टॉप सी शेल टी सी एस एच. ओके, सो दिस थिंग्स आर ऑल्सो देयर. ओके, सो नॉर्मली वी आर हैविंग दिस बॉर्न शेल एस एच इन आवर लेबोरेटरीज. समवेयर यू कैन ऑल्सो फाइंड आउट द सी शेल, बट दिस बॉर्न शेल इज अ वेरी वाइडली यूज एंड अवेलेबल. Then we move towards the next, that is a shell script. The basic concept of the shell script is the list of commands which are listed in the order of execution. Okay, तो जैसे मैंने कल आपको एक शेल स्क्रिप्ट के बारे में भी बताया, तो यू आर फैमिलियर विद दैट, बट स्टिल द थेरोटिकली यू हैव टू रिमेम्बर व्हाट इज शेल स्क्रिप्ट. दिस शेल स्क्रिप्ट इज बेसिकली what we can say, see the slide suddenly change. Okay, this we required. Yeah, shell script. The basic concept of the shell script is the list of commands which are listed in order of execution. A good shell script have a comments preceded by hash sign describing the steps. Okay, तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा सेंटेंस आपको दिखाई देगा. अ गुड शेल स्क्रिप्ट विल हैव अ कमेंट्स. तो कमेंट देने के लिए मैंने कल कहा था आपको हैश यूज करते हैं आप, तो विच डिस्क्राइब द स्टेप्स इन दैट प्रोग्राम. हियर नेक्स्ट यू कैन सी देर आर कंडीशनल स्टेट्स सच एज वैल्यू ए इज ग्रेटर देन वैल्यू बी, लूप्स अलाउइंग अस टू गो थ्रू मैसिव अमाउंट्स ऑफ डेटा, फाइल्स टू रीड एंड स्टोर द डेटा, वेरिएबल्स टू रीड एंड स्टोर द डेटा, एंड द स्क्रिप्ट में इंक्लूड द फंक्शन. तो सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में जो कुछ आप कर सकते हैं, सी लैंग्वेज में आपने बहुत सारे प्रोग्राम किए हैं, जावा में करेंगे, पाइथन में करेंगे, सो सेम काइंड ऑफ प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट इज ऑल्सो अवेलेबल इन द शेल स्क्रिप्ट, जहाँ पे आप कंडीशनल स्टेटमेंट यूज कर सकते हैं. जैसे कि आप ग्रेटर दैन, लेस दैन, इक्वल टू,
ऑल दिस थिंग्स, निगेशन, ये सब चीजें आप यहाँ पे सेल स्क्रिप्ट में यूज कर सकते हैं. देन आप कंडीशनल लूप यूज कर सकते हैं. यहाँ पे लिखा है लूप्स व्हिच कैन अलाउज अस टू गो थ्रू मैसिव अमाउंट्स ऑफ डेटा. आप फाइल यूज कर सकते हैं, फाइल को आप रीड कर सकते हैं, फाइल में डेटा स्टोर कर सकते हैं, वेरिएबल्स यूज कर सकते हैं. ओके, आप फंक्शंस भी यूज कर सकते हैं. ओके, फंक्शंस. सो ऑल दिस फैसिलिटीज आर द यूटिलिटीज आर अवेलेबल इन द शेल स्क्रिप्ट आल्सो. ओके, नेक्स्ट यू कैन सी हियर वी आर गोइंग टू राइट मिनी स्क्रिप्ट इन द नेक्स्ट सेक्शंस. It will be a simple text file in which we will put our all commands and several other required constructs that tell the shell environment what to do and what when to do it. Okay? So, मैंने भी आपको कहा था कि throughout this semester you are going to write many more shell script कि जिसमें आप command लिखेंगे, command को meaning देंगे, एक अच्छा program राइट करने की कोशिश करेंगे. ओके, दैट वी आर गोइंग टू लर्न थ्रू आउट दिस सेमेस्टर. शेल स्क्रिप्ट एंड फंक्शंस आर बोथ इंटरप्रेटेड. दिस मींस दे आर नॉट कंपाइल्ड. ओके, सी हियर, दिस इज अ वेरी इंटर फीचर ऑफ दिस शेल स्क्रिप्ट. सी प्रोग्राम्स, वी नो दैट सी प्रोग्राम, जावा प्रोग्राम, दे कैन बी कंपाइल्ड, बट शेल स्क्रिप्ट एंड द फंक्शंस आर बोथ इंटरप्रेटेड. सो इंटरप्रेटर इज देयर. What is the interpreter? Can anybody tell me what is the interpreter? What is the difference between compiler and interpreter? Anybody is having any idea about the compiler and interpreter? थोड़ा सा आपने briefly कुछ introductory part तो आपने मतलब अभी तक सुना होगा कि C language is having a compiler, Java is having a compiler, okay? But there is a interpreter also. What is the use of that what is the difference between compiler and interpreter? Anybody can explain whatever is your opinion? You can unmute or you can type the message also. It does not compile. Interpreter does not compile. Compiler compile करता है ना, आपका मतलब ये है फिर compiler is compiling. What is compiling? Compiling का मतलब क्या है? Compiler compiles the program. After compilation, what happens? Interpreter means executing line by line, and you are saying the Arjun is saying that it reads the program. See here, Python is interpreted language. Yes, that is true. That is also true. See here, one very important difference you always keep in your mind that a compiler convert the program into machine language. Yes, Jaydeep is saying it is correctly, right? Okay. It converts the high level program into machine level programs. Okay. High level program into machine level language. So this is a very important concept, or that is the role of the compiler. It converts the high level program into machine level program. तो आप पूछेंगे सर हाई लेवल प्रोग्राम क्या रहता है. लाइक हाई लेवल प्रोग्राम मीन्स सी प्रोग्राम इज अ हाई लेवल प्रोग्राम, जावा प्रोग्राम इज अ हाई लेवल प्रोग्राम, शेल स्क्रिप्ट इज आल्सो हाई लेवल प्रोग्राम, पाइथन इज आल्सो द हाई लेवल प्रोग्राम. सो सॉरी, वट एवर इज रिटन इन इंग्लिश लेवल लैंग्वेज. ओके, इंग्लिश लैंग्वेज, ट्राई टू अंडरस्टैंड, वट एवर इज रिटन इन English language, that is nothing but a high level program. जैसे C language आप English language में लिखते हैं ना, Java भी आप English language में लिखते हैं. So that is nothing but a high level program. So shell script के भी अगर syntax देखते तो आप वो English language आप use करते हैं, echo है, read है, like this. So all these programs are nothing but the high level programs. Compiler क्या करता है कि हाई लेवल प्रोग्राम
मशीन लेवल प्रोग्राम वर्ड करते हैं, आप पूछेंगे सर मशीन लेवल प्रोग्राम क्या रहता है, कि जो मशीन को अंडरस्टैंड हो सकता है उसे मशीन लेवल प्रोग्राम कहते हैं। मशीन को हाई लेवल प्रोग्राम समझ में नहीं आता, मशीन को जो आपकी जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो समझ में नहीं आती, मशीन कैन नॉट अंडरस्टैंड दैट लैंग्वेज, सो वी नीड टू कन्वर्ट दैट हाई लेवल लैंग्वेज इन टू द मशीन लेवल लैंग्वेज जो मशीन को समझ में आती। तो आप पूछेंगे सर मशीन को क्या समझ में आता है, तो सुनो मशीन को मशीन लेवल लैंग्वेज मतलब जो जीरो एंड वन की लैंग्वेज रहती है, बाइनरी, जो मशीन लेवल लैंग्वेज आर द बाइनरी बिट्स, करेक्ट, सो जो बाइनरी बिट्स है वो मशीन को समझ में आता है। तो ये कन्वर्जन करना पड़ता है, ये हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करके फिर मशीन को समझ में आता है यस क्या करना है क्या नहीं करना है कब करना है, ओके, सो दैट इज नथिंग बट अ मशीन लेवल लैंग्वेज। तो ये कन्वर्जन करने के लिए आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ती है, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम में इनबिल्ट रहते हैं, जैसे कंपाइलर जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो कंपाइलर करेगा हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करेगा, कंपाइलर ओके विल ट्रांसलेट द हाई लेवल लैंग्वेज इनटू मशीन लेवल लैंग्वेज। तो आप पूछेंगे सर ये इंटरप्रेटर क्या करता है, तो इंटरप्रेटर भी सेम थिंग करता है, इंटरप्रेटर भी हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है। आप पूछेंगे सर ये इंटरप्रेटर भी वही काम करता है कंपाइलर भी वही काम करता है तो डिफरेंस क्या है, तो सुनो डिफरेंस क्या है कि कंपाइलर पूरा जो आपका प्रोग्राम है राइट फ्रॉम फर्स्ट लाइन टू द लास्ट लाइन वो पूरे प्रोग्राम को एक ही साथ में कंपाइल करता है, प्रोग्राम एट वंस फ्रॉम हाई लेवल लैंग्वेज टू मशीन लेवल लैंग्वेज, गॉट इट। कंपाइलर का काम क्या है कि पूरे आपके प्रोग्राम में अगर 10 लाइन से 100 लाइन है 1000 लाइन है 10,000 लाइन है कितने भी लाइन्स आपके प्रोग्राम में है ऑल दीज लाइन्स आर ट्रांसलेटेड टू द मशीन लेवल लैंग्वेज ऑल एट वन टाइम, ओके, पूरा प्रोग्राम एक ही साथ कंपाइल करेगा कंपाइलर फ्रॉम हाई लेवल लैंग्वेज टू मशीन लेवल लैंग्वेज। बट इंटरप्रेटर क्या करेगा, इसके अपोजिट करेगा, इंटरप्रेटर विल ट्रांसलेट लाइन बाय लाइन, फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन थर्ड लाइन फोर्थ लाइन फिफ्थ लाइन लाइक दिस, इंटरप्रेटर विल ट्रांसलेट द हाई लेवल प्रोग्राम इनटू मशीन लेवल प्रोग्राम लाइन बाय लाइन, सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन द कंपाइलर एंड द इंटरप्रेटर। सो यहाँ पे आपने जो सेंटेंस पढ़ा है शेल स्क्रिप्ट एंड फंक्शन आर बोथ इंटरप्रेटेड दैट मीन्स दे आर नॉट कंपाइल्ड, ओके, सो इंटरप्रेटर इज यूज्ड हियर इन अ शेल स्क्रिप्ट। पाइथन में भी किसी स्टूडेंट ने लिखा था अभी पाइथन इज ऑल्सो द इंटरप्रेटर, सो पाइथन में भी ये लाइन बाय लाइन होता है, सी लैंग्वेज में जावा लैंग्वेज में ये एट टाइम होता है, ओके, तो बट दोनों का फंक्शन सेम है, दोनों का काम क्या है कि ट्रांसलेट द हाई लेवल लैंग्वेज इनटू द मशीन लेवल लैंग्वेज। ओके गॉट इट, सो दैट इज अ फीचर्स, सो ये आपको थियोरेटिकली एग्जाम में आ सकता है, क्वेश्चन आएगा आपको ऑनलाइन एग्जाम में या मतलब एमसीएमई एग्जामिनेशन में, ओके, और जनरली आपको ये सब चीजें मालूम भी चाहिए कि व्हाट इज अ शेल स्क्रिप्ट एंड व्हाट आर इट्स फीचर्स। आई विल मूव टुवर्ड्स नेक्स्ट स्लाइड, सो नाउ अगेन देयर इज अ बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ लिनक्स इज गिवन हियर। लिनक्स इज वन ऑफ पॉपुलर वर्जन ऑफ यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम, नो डाउट अबाउट दैट, हमने बहुत बार सुना भी है पढ़ा भी है अभी कि लिनक्स इज वन ऑफ द पॉपुलर वर्जन ऑफ यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। इट इज अ ओपन सोर्स एज इट्स सोर्स कोड इज फ्रीली अवेलेबल, इट इज फ्री टू यूज। लिनक्स वॉज डिजाइन कंसिडरिंग द यूनिक्स कंपेटिबिलिटी एंड इट्स फंक्शनलिटी लिस्ट इज क्वाइट सिमिलर टू दैट ऑफ यूनिक्स, ओके, तो दिस इज अ ओपन सोर्स, उसका सोर्स कोड इजिली अवेलेबल है, आपको फ्री अवेलेबल है इंटरनेट पे, आप डाउनलोड करके उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड इट इज कंपेटेबल विद यूनिक्स, तो पहले आपने मतलब अभी हिस्ट्री ऑफ यूनिक्स में आपने पढ़ा है कि इनिशियली देयर इज अ यूनिक्स,
designed and developed by Ken Thompson and Desi Ritchie. And then in 1991, the Linus Torvald designed and developed the Linux operating system. So Linux is compatible with Unix. तो यहाँ पे कंपोनेंट्स ऑफ लिनक्स सिस्टम भी एक आर्टिकल है, देखो उसमें क्या दिखाया है. कंपोनेंट्स ऑफ लिनक्स सिस्टम, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम हैज प्राइमरली थ्री कंपोनेंट्स. फर्स्ट वन इज कर्नल, सेकंड वन इज सिस्टम लाइब्रेरी, थर्ड वन इज सिस्टम यूटिलिटी. तो कर्नल क्या है? कर्नल इज अ कोर पार्ट ऑफ लिनक्स एंड इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल मेजर एक्टिविटीज ऑफ दिस ऑपरेटिंग सिस्टम. इट कंसिस्ट ऑफ वेरियस मॉड्यूल्स एंड इट इंटरैक्ट डायरेक्टली विद अंडरलाइंग हार्डवेयर. Kernel provides the required abstraction to hide the low level hardware details to the system or application program. So ye Unix ka jo architecture aapne dekha tha, Unix architecture, usme aapne kernel level padha hai. Same thing is applicable in the Linux also. Okay, system library kya kehta hai? Dekho, system library are the special functions or programs using which application programs or system utilities access the kernel features. Okay, system libraries are the system special functions or programs. आपके मतलब Linux system में एक special programs रहते हैं, उसे आप library कहते हैं, library files or library programs that can be used to access the kernel features. So these libraries implement most of the functionalities of the operating systems and do not require kernel module code to access the rights. Okay, that is a system library. Third components of the Linux is system utility. What is system utility? System utility programs are responsible to do specialized individual level tasks. So various utilities are there in the Linux system that can be used to do the specialized individual tasks. So जैसे आप ये Linux system आपके मतलब regularly use करेंगे, तब आपको ये सब utility, library functions, kernel, ये मतलब प्रैक्टिकली भी आपको समझ में आएगा कि व्हाट इज द सिस्टम यूटिलिटी, व्हाट इज द सिस्टम लाइब्रेरी, ओके, हाउ मेनी यूटिलिटीज आर देयर, हाउ मेनी लाइब्रेरीज आर देयर. ये आपको पूरे सेमेस्टर में पढ़ना है. पूरे सेमेस्टर में मतलब जब अभी मंडे को आप कॉलेज में आएंगे तो आपको जो प्रैक्टिकल लेंगे वो सब लिनक्स पे रहेंगे, यहाँ पे लाइब्रेरी में. तो वहाँ पे आप लिनक्स यूटिलिटी, देन लाइब्रेरी, कर्नल, ये सब चीजें को हैंडल करेंगे, ऑपरेट करेंगे, तब आप समझ में आएंगे व्हाट आर द यूटिलिटीज, व्हाट आर द लाइब्रेरीज. ओके, प्रैक्टिकली चलिए के लिए आपको चाहिए. मूव टुवर्ड्स द नेक्स्ट स्लाइड. दिस इज नथिंग बट दिस इज द लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का ओवरव्यू दिखाया है इसमें. हियर आर्क ऑफ इसको याद हमने देखा था, शुरू में देखा था आर्किटेक्चर ऑफ यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम. तो अभी ये आर्किटेक्चर ऑफ इसे कहते हैं लिनक्स आर्किटेक्चर बाय कैसा है लिनक्स. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके, तो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या है? सिस्टम सॉफ्टवेयर है, यूजर प्रोसेस है, यूजर यूटिलिटी है, कंपाइलर है, सिस्टम लाइब्रेरीज है, कर्नल है, कर्नल मॉड्यूल्स है. और ये सब चीजें जो ऑपरेटिंग सिस्टम में अवेलेबल रहती है वो डायरेक्टली कनेक्ट रहती है हार्डवेयर से. हार्डवेयर इज हैविंग अ सीपीयू, रैम एंड इनपुट आउटपुट. तो आर्किटेक्चर लगभग सेम है. आर्किटेक्चर ऑफ द यूनिक्स एंड द आर्किटेक्चर ऑफ द लिनक्स इज ऑलमोस्ट सेम. उसका जो तरीका है ये डिफरेंट दिखाया है यहाँ पे. अगर मैं आपको कहूंगा कि आर्किटेक्चर ऑफ यूनिक्स आपको याद है तो आप मतलब यू कैन इमेजिन एंड यू कैन डायरेक्टली कोरिलेट दिस फिगर विद दैट फिगर कि वहां पे भी हार्डवेयर लेयर थी. मैं क्या करता हूँ, आपको वो आर्किटेक्चर ओपन करके दिखाता हूँ. वी विल मूव बैक. दिस तो दिस इज द आर्किटेक्चर ऑफ द यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की जहां पे हार्डवेयर है, कर्नल है, कर्नल के प्रोग्राम है, एंड देन लास्ट लेवल में क्या रहता है, एप्लीकेशन प्रोग्राम रहता है जहाँ पे यूजर कनेक्ट रहता है. ये यूनिक्स का आर्किटेक्चर है, वेरी फेमस है, वाइडली यूज करते हैं इसे. हार्डवेयर है, कर्नल है, प्रोग्राम्स है, कमांड्स है, एंड देन अदर एप्लीकेशन प्रोग्राम. अभी लिनक्स के बारे में आप देखते हैं कि लिनक्स और इसके क्या सिमिलरिटीज है. लगभग सेम है,
the way of presenting is different. Yeah, this. The operating system is there, system software, user process, utility, compiler. ये सब outer most layer है. देखो ये जो ऊपर दिखाई दे रहा है आपको, these are outer most layer. तो Unix के आर्किटेक्चर में भी outer most layer थी. उसके बाद system library जो commands रहते, okay? जो outer most layer के बाद जो next level है, that is a system library. उसमें बहुत सारे command आपको Unix आर्किटेक्चर में दिखाई देंगे. उसके बाद आता है kernel, और kernel के बाद क्या आता है, hardware. तो वही आर्किटेक्चर है, सिर्फ यहाँ पे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में ये अलग तरीके से दिखाया है. ओके ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट इज सी, ये भी आपने यूनिक्स में पढ़ा है, कर्नल मोड वर्सेस यूजर मोड. सो कर्नल कंपोनेंट कोड एग्जीक्यूट इन स्पेशल प्रिविलेज मोड कॉल्ड कर्नल मोड विथ फुल एक्सेस टू ऑल रिसोर्सेज ऑफ द कंप्यूटर. Okay, kernel mode can use to access the instruction and data written in kernel mode as well as instruction and data written in the user mode. Kalam padata. And user mode is only responsible for accessing the user level instruction and data, not kernel level instruction and data. So same is applicable in the Linux. The kernel component code execute in the special privilege mode called kernel mode with privilege full access to all resources of the computer. This code represent the single process, execute in the single address space, and do not require any context switch, and hence is very efficient and fast. Kernel run each process and provides system services to the process, provides protected access to the hardware to the process. So that is the responsibilities of the kernel, which can be performed in the kernel mode itself, that is given there. User mode ke dekho abhi next paragraph mein, support code which is not required to run in the kernel mode is system library. User program and other system program works in user mode, which has no access to the system hardware and the kernel code. Okay, user mode ke programs and instruction kernel mode ke instructions or data ko access nahi kar sakte, lekin kernel mode ke instructions and data user mode ko access kar sakte. Okay, this is very important. User program and utilities are system libraries to access the kernel functions to get the system low level task. Okay, the vice versa is possible, opposite is not possible. So kernel to user mode is possible, user to kernel mode is not possible. That is given there. Next, now basic features. Following are some of the important features of Linux operating system, like Linux is portable. Portable ka matlab kya hai? Portability means software can work on different types of hardware in the same way. Linux kernel and application program supports their installation on any kind of hardware platform. Portability. अभी ये इसके बारे में ज़्यादा कुछ explain नहीं करूँगा आज, because ये आपको पूरा मतलब semester Linux में ही पढ़ना है, तो आपको ये समझ में आएगा. Time time, what is mean by portability? What is open source? The second feature. Linux source code is freely available and is a community-based development project. Multiple team work in collaboration to enhance the capability of Linux operating system, and it continuously evolving. Linux is a multi-user system, means multiple user can access the resources like memory, RAM, application program at the same time. Okay, multi-user का मतलब आप समझ सकते हैं कि more than one user can access the Linux system and its resources simultaneously. Linux is also the multi-programming system. इसका मतलब क्या है कि Linux is a multi-programming system, means multiple application can run at same time. आप एक से ज्यादा application एक साथ run कर सकते हैं. That is a feature of Linux multi-programming. Hierarchical file system के बारे में हमने पढ़ा है. Linux provides the standard file structure in which the system files used for system files are arranged. So that is a tree structure जो हमने पढ़ा है. यूजर्स पर्सपेक्टिव के बारे में, तो वहां पे आप फाइल सिस्टम के बारे में हम देखा है. सो दैट इज देयर. शेल इज अनदर फीचर ऑफ लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम. सो व्हाट इज शेल? शेल आपको मालूम है, शेल के बारे में क्या है?
can read there. So shell Linux provides a special interpreter program which can be used to execute the commands of operating systems. It can be used to do various types of operation, call application program, etc. Got it? Security hai. Security Linux provides the user security using authentication feature like password protection, controlled access to specific files, and encryption of data. Okay. Here. यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है? ओके, ये सब थ्योरेटिकली आपको याद रखना है, प्रैक्टिकली भी आप समझ में, मतलब आपको टाइम टू टाइम ये सब चीजें समझ में आ जाएंगी कि व्हाट इज मीन बाय शेल, व्हाट इज पोर्टेबिलिटी, व्हाट इज हायरार्किकल फाइल सिस्टम, व्हाट इज मल्टी यूजर, व्हाट इज मल्टी प्रोग्रामिंग, व्हाट इज ओपन सोर्स, व्हाट इज पोर्टेबल. ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू आपको याद रखना पड़ेगा, क्योंकि क्वेश्चन आएगा व्हाट आर द फीचर्स ऑफ लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम. और प्रैक्टिकली आपको ये सब चीजें टाइम टू टाइम जब आप यहाँ पे लैब में आकर प्रैक्टिकल करेंगे, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज करेंगे, ज्यादा से ज्यादा आप उसको यूज करेंगे, तब आपको ये सब चीजें ऑटोमेटिकली समझ में आएगी. ऑटोमेटिकली मैं भी आपको यहाँ प्रैक्टिकल के दौरान सब चीजें एक्सप्लेन करूंगा, रन करके दिखाऊंगा, उसका यूज बताऊंगा, डेमो दिखाऊंगा, सब चीजें आपको दिखाऊंगा. लेकिन यहाँ आपको प्रैक्टिकली ये सब चीजें करनी है. मंडे से तो आपका भी ये ऑफलाइन चालू हो रहा है, तो दैट इज अ गुड साइन वेयर यू कैन कम टू द लेबोरेटरी एंड यू कैन एक्सपीरियंस ऑल दिस थिंग्स पर्सनली. ओके, ये आपको करना ही पड़ेगा. ये ऑनलाइन में आप मतलब यहाँ पे यहाँ से मैं दिखाकर आपको सारी चीजें समझ में नहीं आएगी. फिर भी मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि आपको प्रैक्टिकली टर्मिनल विंडो में जाकर शेल स्क्रिप्ट, शेल प्रोग्राम, शेल कमांड, उसका एग्जीक्यूशन, उसका इम्प्लीमेंटेशन, ये सब चीजें दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ. ओके, बट फ्रॉम मंडे वी विल सी ऑल दिस थिंग्स फिजिकली. सो ऑल यू आर कमिंग ऑन मंडे? यस, आपने रिपोर्टिंग किया है तो आपको कॉलेज को आना पड़ेगा मंडे से, और ऑफलाइन क्लासेस में ज्वाइन करना पड़ेगा. दिस इज वेरी इसेंशियल, काइंडली मेक नोट ऑफ दिस. ओके, पूरा साल आप ऑनलाइन नहीं कर सकते. अभी गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र एंड यूनिवर्सिटी ऑफ पुणे हैज अलाउड अस टू कंडक्ट द ऑफलाइन क्लासेस. तो आपको कॉलेज को रिपोर्ट करके यहाँ पे जो लोग हॉस्टल में रहते हैं, जो लोग यहाँ पे नियर बाय रूम में रहेंगे, जो अप डाउन करेंगे, उनको आना पड़ेगा. ओके, नहीं अभी ये सिद्धांत, यू आर आस्किंग 100% और 50%. नाउ यू कम सिद्धांत, यू कम, यू योर कम फर्स्ट ऑफ ऑल 100%, रेस्ट ऑफ स्टूडेंट विल ऑटोमेटिकली कम. ओके, यू कम. That means university has called you as an individual. You join the college, and then automatically rest of the student will come. Okay, you come. Okay. Rest of the things you can ask to your mentor. That mentor can guide you many things personally. Okay. समझ में आ रहा है? Okay. Who is your mentor, Siddharth? Agrawal, okay, so you can ask her. Okay. She can guide you about all your questions and doubts. So now, यहाँ तक कोई problem है तो आप पूछ सकते हैं. उसके बाद का जो article है, that is a basic Linux command. तो अभी आप you can observe on your screen basic Linux command. तो ये जो कुछ command आपको यहाँ पे screen में आप देख सकते हैं, दीज आर सम ऑफ द कमांड्स. ये पूरा कमांड नहीं है, ये स्क्रीन में मतलब मैं आपको दिखने की कोशिश कर रहा हूं कि दीज आर सम ऑफ द लिनक्स कमांड. जैसे कि PWD है, LSS, CD, MKDIR, RMDIR, RM, touch, man,
cpmv, locate, echo, cat, vi, sudo, df, du, tar, zip, unzip, uname, apt-get, chmod, hostname, ping, find, grep, head, tail, deep, chown, job, kill, wget, top, history, user add, user del, password, pass wd, wc, clear, date, cal, who am I, reboot, tty, ps, ये incomplete list है, okay, you keep in your mind, this is a incomplete list of the Linux command, okay, बहुत सारे commands है, ये हम यहाँ पे देखने वाले हैं practically, Linux command, okay, तो शुरू किया था मैंने practically, practically में आपको Linux command मैंने शुरू किया है, okay, तो जैसे कि अभी हमने देखा है pwd देखा है ls देखा है mkdir दिखाया मैंने आपको देन man दिखाया cp दिखाया mv दिखाया देन echo दिखाया cat दिखाया vi दिखाया देन wc देखा हमने clear देखा date cal who tty देखा तो बहुत सारे कमांड्स है These are the some of the basic Linux command. Okay. उसका बाद का जो topic है ये advanced commands है ये list incomplete है यानी मतलब I purpose not it complete or not written the many commands. Okay. Screen में आप दिखा देख सकते हैं कि some of the advanced Linux command like netstat, ip, ipconfig. Yes, lookup, dig, mkfs.ext4, rsync, mysql dump, uptime, talk. ये advanced list की command भी incomplete है. Okay, both these lists are incomplete. ये हम लोग completely पढ़ेंगे जैसे जैसे हमारा practical आगे बढ़ेगा. हर एक प्रैक्टिकल में कुछ कुछ ना कुछ नई चीजें आप सीखने को आपको मिलेगी एंड देन यू विल कम टू नो द ऑल कमांड्स ऑफ लिनक्स एक ही टाइम का मतलब सेशन नहीं रहता है लिनक्स कमांड एक ही सेशन में हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते इसके लिए बहुत सारे सेशन लगेंगे तो बेटर हम क्या करेंगे कि हर एक प्रैक्टिकल के दौरान जो कुछ नए नए लिनक्स कमांड एडवांस कमांड्स है वो मैं आपको बताऊंगा करेक्ट तो जैसे कि एडवांस कमांड में आपको सम ऑफ द कमांड्स व्हिच आर रिलेटेड विद मेमोरी मैनेजमेंट सम ऑफ द कमांड्स व्हिच आर रिलेटेड विद डेटाबेस हैंडलिंग सम ऑफ द कमांड्स व्हिच आर रिलेटेड विद कंप्यूटर नेटवर्किंग सम ऑफ द कमांड्स व्हिच आर आल्सो रिलेटेड विद योर मशीन लर्निंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो ये सब जो चीजें हैं ये एक ही प्रैक्टिकल में हम नहीं कर सकते ये कंटिन्यूअस लर्निंग इसके लिए चाहिए तो ये सब चीजें मैं आपको बताऊंगा यू डोंट वरी अबाउट दैट डोंट टेक एनी टेंशन और डोंट वरी दैट ये कब सीखूंगा मैं कैसे समझ में आएगा ये सब आपको मैं प्रैक्टिकली यहाँ पे बताऊंगा फिर भी आपको भी क्या करना है कि ये थोड़ा सा जो उसके टेक्स्ट बुक से रेफरेंस बुक से आपको ये लिनक्स इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा ओके एंड देन लिनक्स को यूज करना पड़ेगा लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आप जितना ज़्यादा यूज करेंगे उतना ज़्यादा आपको समझ में आएगा ओके तो मेरा तो कहना क्या है कि हेंस फॉरवर्ड यू डोंट यूज द विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम यू डायरेक्टली यूज द लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम अभी सेकंड ईयर के बाद आपको लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम ही यूज करनी है ओके पूरे आपके इंजीनियरिंग करियर को जो भी आप काम करेंगे इंजीनियरिंग के दौरान इंजीनियरिंग कंप्लीट होने के बाद भी आप वो लिनक्स यूज कर सकते हैं तो दैट इज द वे ऑफ लर्निंग यस दैट वी आर हैविंग जयदीप वी आर हैविंग वन लास्ट आर्टिकल ओके आई विल मूव टुवर्ड्स दैट दिस इज दैट आर्टिकल इंस्टॉलेशन तो सब कुछ चीजें आपके सिलेबस में है डोंट वरी अबाउट दैट जयदीप दिस इज आवर लास्ट आर्टिकल ऑफ यूनिट नंबर 1 इंस्टॉलेशन ऑफ लिनक्स
installation of interactive installation of the Linux operating system, where you can learn how to dual boot Ubuntu 20.04 LTS, okay, and Windows 10. So, and Windows 10 matlab along the side of Windows 10. आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा इस आर्टिकल में व्हाट इज लिनक्स इंस्टॉलेशन एंड हाउ टू इंस्टॉल द लिनक्स. सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. वी आर गोइंग टू लर्न ऑल दिस थिंग्स बिकॉज एवरीबॉडी शुड नो व्हाट इज लिनक्स एंड हाउ टू इंस्टॉल इट ऑन योर लैपटॉप. इसलिए हमने आर्टिकल भी आपके यूनिट वन में इंक्लूड किया है कि जहाँ पे we will learn how to install the Linux, how to make the system dual boot with Ubuntu 20.04 LTS. LTS matlab long term support. LTS, this LTS stand for long term supports and Windows 10. So maximum abhi sabhi ke laptop pe Windows 10 rehta hai. So Windows 10 is the latest version, and alongside of Windows 10 we will learn how to install the Ubuntu 20.04 long term support. So ye aaj main explain nahi karunga, ye aapko main next lecture mein explain karne wala hu ki this is our last article in unit number 1. We have completed the unit number 1. Okay, ye article baki hai, main aapko iske bare mein next lecture mein bataunga. के उसके वीडियोज भी आपको दिखाऊंगा और प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेशन करके भी दिखाऊंगा. तो डोंट वरी अबाउट दैट, यू विल एबल टू अंडरस्टैंड हाउ टू इंस्टॉल द लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम्स ऑन योर लैपटॉप ऑन योर कंप्यूटर विद हेल्प ऑफ दिस इंस्टॉलेशन गाइड्स और इंस्टॉलेशन स्टेप्स. ओके, आज अगर मैंने चालू किया तो नाउ इट इज 11:47, ओनली 10 मिनट्स रिमेन. So it will not complete, and again we have to start it again fresh installation process. So better what I will do in the next lecture, okay, I will show you how to install the Linux practically, okay, and all the steps. Here you can see videos are also available on the YouTube, where you can understand how to install this Linux operating systems on your laptop. So meanwhile, aaj aap matlab tomorrow then Saturday Sunday you can also watch this video on the YouTube, where you can get some idea about how to install the Linux. Matlab sab kuch aapko samajh mein nahi aayega, lekin देखने के बाद आपको कुछ आइडिया मिल जाएगी कि हाउ टू इंस्टॉल इट ऑन योर पर्सनल लैपटॉप. और मंडे को या फिर जो आप लेक्स प्रैक्टिस है उसमें मैं आपको ये सब कुछ बताऊंगा हाउ टू इंस्टॉल द लिनक्स. सो दैट्स इट, दिस इज द एंड ऑफ योर यूनिट नंबर 1, वेयर ऑल आर्टिकल्स वी हैव कंप्लीटेड. And this is the end of unit number 1. So this during online we completed one unit. Our entire unit is completed. Any more things were there, I will show you the contents. Okay, this is the content of unit number 1. So we learned general overview, history of Unix, system structure, user's perspective, operating system services, assumption about hardware, basic concepts of operating system, kernel, shell, file system structure, basic concepts of Linux, basic commands of Linux, advanced Linux commands, installation of Linux and interactive. ये जो चीज़ बाकी है ये मैं आपको दिखाऊंगा. और Linux command, advanced command भी हम जैसे जैसे practical करेंगे वैसे आपको ये सब कुछ explain मैं करूँगा. तो that's it. Here we completed the unit number 1 of your syllabus. Okay, so all these PPTs and videos are also available on LMS, so you can refer this for your understanding. Iske bahar to aapka syllabus nahi hai, okay,
आपको प्रैक्टिकली एंड एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ऑल दिस थिंग्स आर इम्पोर्टेंट. तो आप वो पीपीटी डाउनलोड कर सकते हैं, रेफर कर सकते हैं. बुक भी अवेलेबल है, बुक की जो सॉफ्ट कॉपी है वो भी मैंने LMS में शेयर किया है, आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं. एंड यू कैन स्टार्ट स्टडिंग, स्टार्ट योर प्रिपरेशन फॉर दिस सब्जेक्ट ऑपरेटिंग सिस्टम एंड एडमिनिस्ट्रेशन. ओके, कोई डाउट है अभी तो आप पूछ सकते हैं, इफ यू आर हैविंग एनी क्वेश्चंस इन योर माइंड. अभी भी 10 मिनट बाकी है. Anybody is having any doubt? I shared the terminal window with you there. Yesterday we have seen the share script, na? So how to that date command was there, na? So this is the date command that gives you the idea about the current date along with the time. Again, you can also man date. So that gives the print outside the system date and time. Okay, that is there, date. कैलेंडर कमांड है, कैल कमांड. लिस्ट में आपने देखा था कैल कमांड, तो उसका मीनिंग क्या है? मैन कैल हियर इट डिस्प्ले द कैलेंडर एंड द डेट, कैलेंडर एंड द डेट. सो हाउ टू एग्जीक्यूट इट हियर कैल. यू कैन सी द आफ्टर गिविंग द कैल कमांड इट गिव्स द इंफॉर्मेशन अबाउट करंट मंथ. ओके, दिस इज द कैलेंडर ऑफ करंट मंथ. सिमिलरली यू कैन गेट द कैलेंडर ऑफ any other month. Suppose you want a calendar of March, calendar of 2021. So the whole calendar can be displayed here. All 12 month calendar is displayed, right from January, February, March, April, May, June, July, August, up to December. So that is of 2021. Like this, you can also get the calendar of 2023. Okay, so this is the calendar of 2023, calendar for 2023. Okay, so various commands are there where you can learn the Linux operating system over there. Then one more that was there in the list, who command. Okay, man करके लिखा था वो पहले, who. So this is the who will show you Who is log on to the system? कितने यूजर आपके सिस्टम में लॉग इन है, कितने लॉग इन किया है लिनक्स में, दैट इंफॉर्मेशन वी कैन गेट फ्रॉम हु कमांड. सो सी हाउ टू एग्जीक्यूट इट हु. सो दैट विल टेल यू. सो नाउ करंटली ऑन माई लैपटॉप आई एम द ओनली वन यूजर हु लॉग इन. सो माई नेम इज आईकॉन, माई कंप्यूटर नेम इज आईकॉन. सो दिस इज माई रूट नोड 0. सो वेन आई लॉग ऑन एट 10:59. मैंने अभी लॉग इन किया ना ये करके, कमांड प्रॉम्प्ट यूज करके, तो दैट टाइम इज शोइंग 11:59. ओके, सो दिस इज अ हु. सिमिलरली देयर इज कमांड हु एम आई. सो हु एम आई दैट विल गिव द एग्जैक्ट एग्जैक्ट नेम ऑफ द यूजर हु आइकॉन. समझ में आ रहा है ना आपको? मेनी मोर कमांड आर देयर. तो यह अभी टाइमिंग प्रोसेस है. इन ईच प्रैक्टिकल वी विल लर्न ऑल दिस थिंग्स. ये इको तो आप देख चुके हैं, इको लाइक रीड फॉर एग्जांपल, रीड ए हमने कल देखा था 100, रीड बी दैट इज 10, एंड यू कैन परफॉर्म द एक्सप्रेशन इको by tilde character exper dollar a plus dollar b tilde character. So this will give you the addition. Yes. So now all these commands will work on your virtual machine also. Yes. Virtual machine means the it is exact copy of Linux, but
but only what you are doing, you are using this Ubuntu as or the virtual machine as one of the application of your Windows 10. Okay. तो उसमें प्रॉब्लम कहाँ पे आता है? प्रॉब्लम सिर्फ आपके ऑपरेशंस में आता है. रैम योर कंप्यूटर की मेमोरी आपकी कितनी है उसके ऊपर डिपेंड है द एग्जीक्यूशन. स्पीड का प्रॉब्लम रहता है वर्चुअल मशीन में, बाकी आपके सब कमांड वर्चुअल मशीन में एग्जीक्यूट होगा, सब प्रोग्राम भी एग्जीक्यूट होंगे. देयर इज नो एनी डाउट, ऑल योर प्रोग्राम एंड कमांड्स विल एग्जीक्यूट ऑन वर्चुअल मशीन आल्सो. सो दैट इज देयर, इवन यू कैन सी व्हाट वी विल डू. परफॉर्म द सबट्रैक्शन आल्सो, कल हमने ये प्रोग्राम भी देखा था. मल्टीप्लिकेशन करने के लिए मैंने आपको कहा था कि आपको एक स्लैश यूज करना पड़ेगा, स्लैश आप मल्टीप्लिकेशन. एंड डिवीजन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डायरेक्टली फॉरवर्ड स्लैश यूज करना पड़ेगा. दैट इज देयर फॉरवर्ड स्लैश. समझ में आ रहा है ना? ओके, सो बहुत सारे कमांड्स है. इंस्टॉलेशन में आपको करके दिखाऊंगा नेक्स्ट लेक्चर में. नाउ व्हाट आई विल डू, आई विल एंड द टुडे सेशन. यू गो टू द एलएमएस एंड मार्क द अटेंडेंस. आई कंप्लीटेड द यूनिट नंबर 1. यू आल्सो रेफर द पीपीटी एंड द टेक्स्ट बुक व्हिच इज शेयर ऑन योर एलएमएस अकाउंट. ये सब रिकॉर्डेड वीडियो मैंने जो कुछ पढ़ाया आपको ऑनलाइन में, ये सब रिकॉर्डेड वीडियोज आर ऑल्सो अवेलेबल ऑन एलएमएस. Okay, kindly refer it. Kindly learn and understand the many more concepts. Don't waste your time. ये मैंने कहा कि Unix and operating system is big ocean. तो आपको इस ocean में बहुत सारी चीजें सीखनी है, पढ़नी है, learn करनी है, understand करनी है. आपकी जिम्मेदारी है, आपको भी कुछ interest लेकर ये सब चीजें पढ़नी पड़ेगी. And I hope that you will do this correctly, sincerely. Thank you very much for joining the online session. I end the meeting. You go to the LMS and give the attendance. Thank you very much. Good day.